सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ 100+ ऐसे साउंड इफेक्ट जो आपकी वीडियो एडिटिंग को लेकर जाएंगे नेक्स्ट लेवल। गाइस, आपने पिछले वाले वीडियो में बहुत प्यार दिया था, उसके लिए थैंक यू। पहले आप ये साउंड इफेक्ट सुन लीजिए, फिर बताता हूँ डाउनलोड कहाँ से करना है। कैसे लगे साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।